हाँ आम छेली चाष कर 10 15 वर्ष खंडे है देखा बेलू ये 30टा नमस्कार दर्शक बंधु आप देखी पारे ये हूँ आप छेली ये हूँ गाउली देसी छेली प्योर आप गाउली देसी छेली ये हूँ आप राजस्थान नुहे कौन आप हाइब्रिड छेली नुहे जोटा कि आमर ये हूँ देसी छेली ये आप देखो दर्शक बंधु आज आम से जो जगह से पहुँचू ये हूँ बालेश्वर जिला अंतर्गत आपंकर खैरा ब्लकर आपंकर सुंढिरा गंडीबड़ पंचायतर ये हूँ सुंढिरा गाँव में दर्शक बंधु आजिकार टपिक है जे आम चाषी भाई आम छेली चाष कर विगत 10-12 वर्ष चाष कर दुखर कारण हूँ से आज पर्यटन कौन गवर्नमेंट कौन सुविधा सुविधा पाई ना तो मेन फैक्ट हूँ माने चाष कर गवर्नमेंट सुविधा सुविधा पाई ना तो से बाबद आज टपिक दर्शक बंधु चाषी भाई पाखे अच्छा आम चैनल स्वागत करेंगे से कहे जो छेली चाष बाबद से कहे दुख आमको जनइबे तो दर्शक बंधु चाषी भाई पाखे अच्छा आम चैनल स्वागत करा नमस्कार भाई आम सियोल फार्मिंग चैनल स्वागत प्रथम 10 मिनट परिचय दिखाँ गोटे गुआल पुआल गोटे व्यवस्था कर नाटा कौन सनातन सोरेन कहूँ एटा ये जगह कौटी ये सुंदीरा सुंदीरा आज्ञा अच्छा ये जो छेली केते अछंती ये 22टा अच्छे 22टा किसी छेली तो बारे पदा पड़े ये पदा जाऊँ कौन कर टाइम है जावाई जेहेतु ये समय हूँ आप से चरवा समय पाखापाखि 9:30 समय हम तेणु से छेली बाहर कले से सब पदा चरवा गले ये जो छेली जो चाष करमती कौन चाष कर माने घरे हिसाब चाष कर घरे सब हाँ टोटाल केते कले छेली केते अछंती 22टा 23टा अच्छे छोट बड़े की ए छोट बड़ जो अछंती सी माने केते कोन बिक्री केते करन केते ना बिक्री हेनी सब 4टा बिक्री हेची 4टा बिक्री आ 22टा अच्छे 4टा बिक्री माने केते टका नै ये 6000 6,500 ए अच्छा तो कैमरा टी चाहिए को हाँ ये जो माने छेली जो अच्छी ये टोटाल आपनर केते वर्ष नै अछि अच्छे मैं 20-22टा अच्छे छेली 20-22 माने माने खासी अछंती केते पेंठी केते अछंती खासी अच्छे 10टा हां 10टा अच्छे आ बुदा बुधा गुटे ये जो छेली चाष कलनी ये केते वर्ष ला ये छेली रखिलो एटा 5-8 वर्ष हेला 8 वर्ष ला 8 वर्ष प्रथमे केतरा छेली नै कि माने आरंभ ए 2टा छेली माने 2टा छेली को 2टा छेली आरंभ करी कि केते 20-22टा अच्छा एबे आसीबा ए जो 2टा छेली को नै तुम आरंभ करथिलो से एबे हला 20-22टा आ माने से 8 वर्ष हैला तुम कोन माने कोन छेली चाष पई कोन गवर्नमेंट तरफ किछि नै हां किछि पाइना से कोन सब बंधु से देखले से हूँ 8 वर्ष चाष कले कि से आज पर्यटन गवर्नमेंट किसी पाई ना तो से बाबद आपंकर तथापि गवर्नमेंट जहाँ जहाँ आसूँ कौन किसी पाई ना ना किछि पाइनो सर धर छेली रोग है कौन किसी है तार कौन से आम डाक्तर प्राइवेट धरी आनी माने औषध इंजेक्शन दि जाऊँ अच्छा तो मुझे कहूली जहाँ जे भी से कहले जो से 8-9 वर्ष चाष कले छेली चाष कले किंतु से आज पर्यटन कौन गवर्नमेंट सुविधा सब पाई ना तो मो कहना था कि गवर्नमेंट केते योजना होची मेन हूँ चाषी से गोटे लोक जदि अधिक किसी साहाय्य सुजोग कराता कौन गोटे गुहा सुविधा कराता सी अधिक अधिक मनोबल सुदृढ़ होबार सहित अधिक चाष करता तो से बाबद आप कहूँ मैंने गवर्नमेंट को कौन कहते कहते गोटे आपत्ति कर गोटे गुहाल दि जाऊ गुहाल आप पक्का गुहाल करेंगे गुहाल दे पारे सारे कहीपर ना माटी गुहाल रखुचन ना बनिया बात्या होती से कहले कि गवर्नमेंट जो स्कीम अच्छी से स्कीम बाबद कौन आमको माने गुहाल जो करेंगे छेली रे से जो घर अच्छी से माने बहुत कंजेस्टेड हो से माने छेली रही पार ना तेणु से अधिक छेली है गुहाल है सी माने से अधिक छेली रखते दर्शक बंधु ये तो थिला सही माने से कहले छेली चाष कर गवर्नमेंट पाखे गोटे दाबी जनइले यदि गवर्नमेंट तरफ कौन साहाय्य सुजोग मिलता से छेली चाष को अधिक अधिक से उन्नति कर पाते दर्शक बंधु आज टपिक ये छेली चाष बाबद था मुझे भावी आज भिडियो देखी पारे बुझीपारे जदि आप चैनल नुआ अच्छा आम चैनल सब्सक्राइब कर दिंतु लाइक करूँ और आप मतामत कमेंट सेक्शन लिखुँ दर्शक बंधु रहिले नमस्कार जय जगन्नाथ।